إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه فنعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار صدق الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وقال تبارك وتعالى ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسألوا بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا وقال تبارك وتعالى ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون وقال تبارك وتعالى فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات صدق الله العظيم تمام قسم کی تعریفیں وہ بڑائی وہ بزرگی وہ عظمت اللہ رب العزت کے لیے ہے جو خالق کائنات ہے مالک ارض و سما ہے لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو سرور کائنات فخر موجودات احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہیں اللہ تعالیٰ نے سارے کائنات کے لیے رحمت بنا کر مبعوث کیا میں سب سے پہلے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہماری نمازیں ہمارے روزے ہماری تلاوتیں ہماری عبادتوں کو اللہ قبول فرمائے اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان عبادتوں کے پاداش میں ہماری گردنوں کو جہنم سے رہا کروائیں آمین یا رب العالمین اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جس طرح ہمیں اس مبارک مجلس میں ان مبارک موضوعات کے ساتھ ان مبارک چہروں کے ساتھ جمع کیا ہے اسی طرح ہمیں جنات الفردوس میں جمع کریں آمین یا رب العالمین جیسا کہ آپ جانتے ہیں آج جس موضوع پر ہم کو گفتگو کرنی ہے وہ ہے معجزات انبیاء آج ہم انشاءاللہ موسیٰ علیہ السلام کے معجزات پر گفتگو کریں گے انشاءاللہ العزیز اس سے پہلے ہم نے مختلف مجالس میں مختلف نشستوں میں دوسرے انبیاء علیہ السلام کے معجزات بیان کیے نوح سے ہم نے شروع کیا بلکہ آدم سے ہم نے شروع کیا اس کے بعد ہم نے نوح کو دیکھا اس کے بعد ابراہیم ہود صالح موسیٰ سے پہلے جتنے بھی انبیاء جن کے معجزات قرآن و حدیث میں ثابت ہوں انہیں ہم نے آپ کے سامنے پیش کر دیے ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سننے سے زیادہ عمل کرنے کی ہم اور آپ کو توفیق بخشے آمین یا رب العالمین معجزہ کسے کہتے ہیں یہ مختصر اس کی تفصیل بھی آپ کے سامنے آ جائے معجزہ ایک ایسی چیز ہے جو ایک انہونی چیز ہے ہوتی نہیں ہے عام طور پر ہوتی نہیں ہے ایسی انہونی چیز کو اللہ تعالیٰ انبیاء علیہ السلام کو دیتا ہے بطور دلیل بطور برہان وہ ایسی انہونی چیز کو لا کر لوگوں کے درمیان پیش کر کے یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں یہ ثابت کرتے ہیں کہ ہم کو اللہ نے بھیجا ہے اور اس کی دلیل یہ ہے کہ یہ دیکھو یہ عام طور پر ہوتا نہیں ہے لیکن ہم اللہ کے حکم پر کر کر دکھائیں گے جیسے صالح علیہ السلام آئے اپنی قوم کے پاس اور انہوں نے کہا کہ میں اللہ کا رسول اور پیغمبر ہوں تو اللہ نے بطور دلیل انہیں ایک ایسا معجزہ دیا قوم والوں نے پوچھا کہ یہ چٹان اسے پھاڑ کر اس کے اندر سے ایک ایسی اونٹنی لے آئیں جس کے پیٹ میں 10 سال کا بچہ ہو انہوں نے ایسا عجیب و غریب مطالبہ کیا یہ سمجھا کہ ممکن نہیں ہے صالح ایک عام آدمی ہے علیہ السلام ان سے کام ہو نہیں سکتا لیکن جب وہ اللہ کے پیغمبر تھے اللہ جو ساری دنیا کا خالق مالک ہے ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے اس کے لیے کوئی چیز نہیں ہے تو صالح علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی تو اللہ نے حکم دیا تو جو چٹان ان لوگوں نے اشارہ کر کر دکھایا اسی چٹان سے ایک ایسی اونٹنی نکل آئی جو کیا تھی جیسے انہوں نے جو کیریکٹرسٹکس پوچھے جیسے فیچر سے ان لوگوں نے پوچھا اسی اوصاف کے ساتھ اونٹنی نکل آئی اونٹنی کی چٹان کے پیٹ میں سے اونٹنی نکل نہیں آتی ہے نا یہی چیز ہے جو ہم دنیا میں دیکھتے ہیں
लेकिन अनबिया मौजजा दिखाकर अनहोनी को ओहोनी कर दिखाते हैं, होता नहीं है लेकिन कर दिखाएंगे, इसी का नाम है मौजजा। अनबिया अलैहि सलाम मौजजा पेश करते हैं ताकि देखने वाले उनके नबुवत पर ईमान ला लें। अनबिया अलैहि सलाम मौजजा पेश करते हैं, साथ साथ चैलेंज पेश करते हैं, कहते हैं कि देखो ये चैलेंज है, तुम कर दिखा सकते हो, क्या तुमसे मुमकिन है। अनबिया अलैहि सलाम ये जो मौजजा दिखाते हैं ये पूरे उसूक और पूरे यकीन के साथ दिखाते हैं कि देखो मैं करूंगा तो हो जाएगा, मैं छाटी फेंकूंगा तो सांप बन जाएगा, मैं इशारा करूंगा तो पानी निकल आएगा। मौजजा फखर और पूरे उसूक यकीन के साथ पेश करते हैं, इसी का नाम है दोस्तों मौजजा। अनहोनी को होनी कर दिखाना, साथ साथ नबुवत को साबित करना, साथ साथ इशारे पर उसे कर दिखाना और पूरे यकीन के साथ कर दिखाना, यही मौजजा है। एक दूसरी चीज है जिसे करामात कहते हैं, जो अल्लाह के बंदों से सरजद होता है वो भी अनहोनी चीज होती है, लेकिन उसमें दावा नहीं होता, उसमें चैलेंज नहीं होता, उसमें पूरा उसूक नहीं होता कि मैं इशारा करूं तो हो जाए, ऐसा नहीं होता। बल्कि औलिया कराम से ये करामा सरजद होते हैं, अनहोनी चीजें होती हैं, उनको तक कभी खबर नहीं होती। समझे बात, मूसा अलैहिस्सलाम छड़ी फेंकेंगे, कहेंगे कि देखो अब सांप हो जाएगा, लेकिन कोई वली अगर छड़ी फेंके और दावे के साथ कहे कि सांप हो जाएगा, ये कभी हो सकता है कभी नहीं हो सकता है। औलिया के करामात के अंदर उसूक यकीनी नहीं है, कभी होगा कभी नहीं होगा, और कभी कभार उनको उसका इल्मी नहीं होगा, और वो दिखाकर ये साबित नहीं करेंगे कि हम अल्लाह के वली हैं, लोगों में अपनी फौकियत साबित करने के लिए वो करामात नहीं दिखाते। यही फर्क है मौजजा और करामात में। मौजे में दिखाकर अनबिया कहेंगे कि हम नबी हैं, मान लो यकीन के साथ फखर के साथ कहेंगे, औलिया कराम मौजजा दिखाएंगे लेकिन उसमें क्या नहीं होगा, ये यकीन नहीं होगा, ये पूरा वसूक नहीं होगा। यही फर्क है मौजजा और करामात में। एक तीसरी चीज है जिससे भी अनहोनी चीजें होती हैं, खवारिकुल आदा जिसे कहा जाता है, आमतौर पर ये नहीं होता लेकिन वो कर दिखाएंगे, इसमें धोखा होता है, इसी को कहते हैं सहर। इसमें आंखों में पर्दा डाला जाता है, आपके जहन को डाइवर्ट किया जाता है, आप समझ कर देखेंगे लेकिन होगा एक, इसमें धोखेबाजी, इसके अंदर दजल फरेब होता है, इसी का नाम है सहर। इसमें भी कभी कभार अनहोनी चीजें हो जाती हैं, लेकिन इसमें क्या नहीं होगा, इसमें अल्लाह की मदद नहीं होगी बल्कि ये शैतान की तरफ से होगा, और करने वाला बहुत बड़ा जादूगर होगा जो शरीयत के अहकाम से दूर होगा, अल्लाह की लानत और अल्लाह की फटकार उस पर होगी। तो मौजजात अजीज दोस्तों ये अनबिया अलैहिस्सलाम दिखाते हैं, करामात ये औलिया कराम से सरजद होते हैं, और जादूगरी ये जादूगर कर दिखाता है। ये जादूगर ये अल्लाह की नजर में काफिर है और इसे कत्ल करना इस्लाम का हुक्म है। बहरहाल यही मुख्तसर इंट्रोडक्शन है मौजजे के ताल्लुक से। अब चलिए हम मूसा अलैहि सलाम का मौजजा देखते हैं। अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाता है, वलकद आतैना मूसा तिसअ आयातिन बय्यिनात, हमने मूसा को एक नहीं दो नहीं बल्कि नौ निशानियां दिए, हमने मूसा को नौ मौजजे दिए। अल्लाह गिनकर सुनाता है, नौ मौजजे हमने दिए। फसअलू बनी इसराइल, और अल्लाह कहता है बनी इसराइल से पूछो, अहले किताब से पूछो, उनकी किताबों में इसका जिक्र मौजूद है, वो जानते हैं कि मूसा ने जो नौ निशानियां दिखाए उसमें अल्लाह ने क्या कुछ कर नहीं दिखाया, पूछो उन्हें। अल्लाह कहता है फसअलू बनी इसराइल, और जब मूसा अलैहिस्सलाम ये रोशन निशानियां लेकर आए, कुरान कहता है देखिए, फलम्मा जाअहुम फकाल लहु मूसा इन्नी लअज़ुन्नुका या मूसा فقال له فرعون اني لاظنك يا موسى مسحورا, जो मूसा निशानियां दिखाए तो फिरौन बजाए ये समझने के मूसा नबी हैं, अपनी नबूवत साबित करना चाहते हैं, इसने फौरन अपने जहन को तीसरे कैटेगरी की तरफ मुलतवी कर लिया, ये समझने लगा कि ये तो जादूगरी है, ये मूसा तो जादूगर है, तुझे जादू दिखाता है। फिरौन ने कहा, तो कुरान कहता है कि हमने नौ निशानियां दी, मूसा अलैहि सलाम के नौ मौजजात थे। क्या मौजजात थे, कुरान बताता है, देखिए सूरह आराफ में अल्लाह कहता है, वलकद अखذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون, हमने आले फिरौन को आजमाया, उनकी बस्ती को चटेल मैदान बना दी, कहत साली आ गई, पानी और दूसरे खाने की चीजों में कमी पैदा हो गई, ये कई साल तक ये कहत साली चलती रही। तो पहला मौजजा मूसा अलैहि सलाम का था कि कहत साली बस्ती पूरी सूख गई, और उसके बाद वो नक्स मिन समरात, और
खाने पीने के गिजों में बहुत बड़ी क्राइसिस, बहुत बड़ा क्राइसिस आ गया, इकोनॉमिक क्राइसिस आ गया बस्ती में। लोगों के पास खाने पीने के लिए कुछ भी नहीं, जबकि फिरौन उस जमाने के बहुत बड़े बादशाहों का बादशाह था। इसकी बस्ती में क्या कुछ नहीं था, इसने क्या कुछ नहीं बनाया, कैसे कैसे इमारतें इसने नहीं बनाई, क्या डेवलपमेंट नहीं किया, उसके बावजूद ऐसा इकोनॉमिक क्राइसिस आया, लोग खाने के लिए तड़प गए। ताजुब की बात यह है कि बस्ती में कहसाली है, खाने में तकलीफ है, लेकिन बनी इसराइल जो स्लम्स में रहते हैं उनके यहां परेशानी नहीं है। यही मुझा है, अगर परेशानी आए, सबको तकलीफ आए, तो ये कोई खास बात नहीं है, है ना। कहसाली आती है बस्ती में, खाने में गिजों में कोताही आती है, लेकिन यहां पर हुआ ये कि सिर्फ आले फिरौन के साथ ये हुआ। फिरौन के साथ जो थे उनके साथ ये मामला पेश आया कि भूख प्यासे वो मर रहे हैं, उनके बस्तियां सूख गई हैं, उनके पास गिजों में तकलीफ है, लेकिन बनी इसराइल को इस ताल्लुक से कुछ भी छुआ तक नहीं, समझा। तो पहला कई सालों की कहसाली, दूसरा मौजजा कई खानों में कोताही, इकोनॉमिक क्राइसिस, खतरनाक इकोनॉमिक क्राइसिस। दो निशानियां, दो मौजजे अल्लाह ने एक जगह जिक्र किया, और दो मौजजे क्या है, दूसरी जगह अल्लाह कहता है बड़े अच्छे अंदाज से कि अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को छड़ी दी, असाय मूसा दिया, ये तीसरी निशानी। चौथी निशानी यह है कि मूसा अलैहिस्सलाम अपने ग्रेबान में हाथ डालकर निकालेंगे तो हाथ में चकाचौंध रोशनी होगी, ये दो निशानियां हैं। देखिए अल्लाह क्या कहता है, अल्लाह मूसा अलैहिस्सलाम जब अल्लाह के पास पहुंचे, जब वो वापस आ रहे थे मदायन से, हम जानते हैं मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा, जब वो नौजवान थे तो एक फिरौन को, एक फिरौनी को इन्होंने मारा तो मर गया, और फिरौन पहले से मूसा के ताल्लुक से शक में था, तो फौरन लोगों को दौड़ाया, कहा कि लाओ मूसा को हम कत्ल करेंगे। तो मूसा अलैहिस्सलाम जान बचाकर मिस्र छोड़ दिए, कहां चले गए, मदायन चले गए। वहां पर एक बुजुर्ग के पास मूसा अलैहिस्सलाम ने 10 साल खिदमत की, 10 साल तक उनकी खिदमत की, और 10 साल होने के साथ साथ उस बुजुर्ग हस्ती ने एक लड़की की शादी मूसा से कर दी, और मूसा जैसे ही शादी कर गए वहां से निकलकर वापस आ रहे हैं, कहां कहां आ रहे हैं, मिस्र थोड़ी आएंगे, मिस्र हरगिज नहीं आएंगे, वहां से तो जान बचा कर निकल आए, थोड़ी फिरौन के पास वापस जाएंगे, तो फिर जा कहां रहे थे। मुफस्सिरीन ने इख्तलाफ किया कि कहां जा रहे थे मूसा, सही कौल ये मालूम हो रहा है कि मूसा अलैहिस्सलाम असल मक्का वापस आना चाह रहे थे, क्योंकि अनबिया अलैहिस्सलाम का तरीका यह था कि अगर किसी कौम पर बर्बादी आए, कौम बर्बाद हो जाए, आखिरी जिंदगी अनबिया अलैहिस्सलाम मक्के में आ जाते हैं, क्योंकि वही उनके लिए मलजा व मावा था, वही उनके लिए छावनी थी, वहीं पर आकर उन्हें सुकून व इस्तकरार हासिल करना था, वापस आ जाते थे। इसीलिए हम देखते हैं कि मस्जिद खैफ जो मीना के अंदर मस्जिद है, इसमें 70 अनबिया ने नमाज पढ़ी है, सही रिवायत साबित है, जो मीना के अंदर मस्जिद है 70 अनबिया ने नमाज पढ़ी है इसके अंदर। ये 70 अनबिया कहां से आ गए, अनबिया को मालूम था कि आखिरी ठिकाना मक्का है, सब कुछ हो जाए आखिरी ठिकाना मक्का है। हम देखते हैं अल्लाह ने लूत अलैहिस्सलाम से कहा कि इंतजार करो 3 दिन, उसके बाद बर्बादी आएगी, और लूत से कहा गया कि बस्ती छोड़ दो, कहां गए लूत, मक्का जा रहे थे। और उसी तरीके से हम हूद के ताल्लुक से, सालेह के ताल्लुक से, अनबिया अकराम के ताल्लुक से पढ़ते हैं कि अल्लाह बर्बादी लाता है और इन्हें कहता है कि निकल जाओ, बस्ती छोड़कर निकल जाओ, तो निकलकर असल में मक्का आते थे। और यही सही कौल मालूम हो रहा कि मूसा अलैहिस्सलाम असल में मक्के की तरफ मुतवज्जे हो गए थे, और रास्ते में उन्होंने जबले तूर की पहाड़ी में सुकूनत इख्तियार की, और वहां पर अल्लाह से गुफ्तगु हुई, और वहां पर उन्हें नबूवत और रिसालत दी गई, वहां पर अल्लाह ने उन्हें नबी बनाया। और जैसे अल्लाह ने नबी बनाया तो यहां से ये असा मूसा की छड़ी की जिंदगी शुरू हो गई। ये असा या मूसा गैर मामूली चीज है, इनकलाब है, ये मूसा की छड़ी, मूसा की ये लकड़ी, ये गैर मामूली ताकत वाली चीज है, सारे लोगों के लिए इनकलाब है। इसीलिए अल्लाह इकबाल ने इसे जरब कलीम से नाम दिया, और जरब कलीम को वो ये मानते हैं कि सारी दुनिया में इनकलाब, सारी दुनिया में इनकलाब। तो अजीज दोस्तों, मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने छड़ी दी, जैसे नबी बन गए, अल्लाह ने पूछा वमा तिलक बियमीनिक या मूसा, ऐ मूसा तुम्हारे सीधे हाथ में है क्या, قال هي عصاي اتوكا عليها واهش بها على غنمي ولي فيها مآرب اخرى। मूसा ने कहा कि ये तो मेरी छड़ी है, ये इसे लेकर मैं टेका लेता हूं, और इसे लेकर मैं
झाड़ में डालकर झाड़ को हिलाता हूँ तो झाड़ के जो भी पत्ते हैं और जो भी उसके मेवे हैं नीचे गिर जाते हैं, मेरे बकरियां उसे खा जाती हैं। अहुशुबिहा अला गनमी वलिया फीहा मआरिब उखरा, उसके अलावा बहुत सारे काम आती है लड़की लकड़ी मेरी। तो अल्लाह ने कहा अल्किहा या मूसा, अब इस छड़ी को फेंको नीचे। और जैसे ही मूसा ने छड़ी नीचे फेंकी, अल्लाह ने उसे बहुत बड़ा अजदा बना दिया। इतना बड़ा अजदा बना कि मूसा अलैहिस्सलाम पलटकर वल्ला मुदबिरन पलटकर भागने लगे, वलम याक पलटकर भी देखे नहीं। अचानक इतना बड़ा अजदा, इतना भयानक अजदा, वो भी उनके छड़ी से निकला आया, तो मूसा ये मौकिफ को बर्दाश्त नहीं कर पाए, डर गए। और अल्लाह बेहतरीन अंदाज से कहता है वल्ला मुदबिरन वलम याक, पलट कर दौड़ने लगा और हमें देखा भी नहीं उसने। अल्लाह ने कहा कि या मूसा किफ, रुक जाओ, कहां भाग रहे हो? इन्नी ला अखाफु लदय्यल मुरसलून, हमारे यहां मुरसलीन अनबिया डरते नहीं है। सुभानअल्लाह, हमारे यहां अनबिया और रसूल डरते नहीं, ये क्या डर रहे हो तुम, कहां भाग रहे हो, चलो वापस आओ। मूसा अलैहि सलाम फिर वापस आए, कहा कि खुद अब उसे उठा लो, सनुईदुहा सीरतहा अलूला, अब उसे उठा लो, उसकी पुरानी शक्ल वापस आ जाएगी। मूसा डर रहे थे, अल्लाह ने कहा कि उठाओ उसे। इतना जबरदस्त अजदा और भयानक अजदा कि आदमी देखते ही उसके कलेजे मुंह को आ जाए, है ना। लेकिन अल्लाह ने कहा कि चलो उसे उठा लो, तो मूसा आगे बढ़े, उस अजदे को उठाया तो अजदा फिर लकड़ी बन गया। और उसके बाद अल्लाह ने कहा वज़्मुम यदक इला जनाहिक तखरुज बैदा मिन गैर सू, कहा कि अब चलो अपने ग्रेबान में हाथ डालो, अब उसके बाद हाथ को निकालो तो देखोगे कि ये चकाचौंध रोशनी होगी इसके अंदर। और ये वो रोशनी बीमारी की वजह से नहीं है, ये रोशनी मौजजा है। तो मूसा ने अपने ग्रेबान में हाथ डाला और हाथ निकाला तो अब उनका हाथ इतना रोशन हो गया कि खुद देखकर ताज्जुब होने लगे। और उसके बाद अल्लाह ने कहा ज़ालिका बुरहानानी इला फिरौन व मलाइह, ऐ मूसा ये दो निशानियां हैं, अब लेकर जाओ फिरौन की मजलिस में, फिरौन के बड़ों के पास गुफ्तगू करने के लिए हमने तुम्हें दो हथियार दिए हैं, ये दो को इस्तेमाल करो और फिरौन की मजलिस को ललकारो और फिरौन के बड़ों को ये बताओ कि तुम अल्लाह के रसूल हो, तुम्हें अल्लाह ने भेजा है। और फिरौन खुदा नहीं हो सकता, फिरौन अल्लाह नहीं हो सकता, अल्लाह तो एक है जिसने सारे आसमान जमीन को बनाया है, जाओ तौहीद का पैगाम सुनाओ। तो मूसा अलैहि सलाम नबी बनने के साथ साथ फिरौन को पैगाम सुनाने का एक बहुत बड़ा बेड़ा अपने ऊपर उठा लिया। जब बात फिरौन की आई, जब बात पैगाम सुनाने की आई, अब फिरौन से तो बचकर आए हैं, 10 साल तो इसीलिए तो आए थे बाहर, अब कहा गया कि वापस जाओ फिरौन के पास। तो मूसा अलैहि सलाम ने फौरन कहा कि या अल्लाह, फिरौन तो बड़ा ही भयानक मंजर है, ये बड़ा ही भयानक मौजू है फिरौन, ऐ अल्लाह वश्दुद अखी, मेरे भाई को मेरे साथ कर दो, हम दो जाएंगे, हम दो गुफ्तगू करेंगे, मेरा भाई अफसहु मिन्नी लिसानन, मेरा भाई गुफ्तगू में जबरदस्त फसीहुल ज़बान है, वो सुनाएगा हकीकत, हम दो मिलकर जाएंगे। तो अल्लाह ने कहा कि चलो हमने आपके भाई को भी बना दिया और हारून को भी अल्लाह ने नबी बना दिए और दोनों को हुक्म दिया फज़हबा इला फिरौन वकूला लहु कौलन लयीनन लअल्लहु यतज़क्कर वयख़्शा, कहा कि जाओ अब तुम दो जाकर फिरौन को नरम बात सुनाओ। सुभान अल्लाह, हिकमत देखिए, अल्लाह ने कहा कि ये नहीं कहा कि जाओ डराओ उसे जहन्नम में, कहा कि नहीं जाओ नरम बात सुनाओ, तुम्हारी नरमी हो सकता है कि वो सोचने लगे, हो सकता है तुम्हारी बात को कबूल कर ले। तो दावत का उसलूब है अजीज दोस्तों कि आप चाहे आपके सामने बड़ा ही जालिम क्यों ना हो, आप उसके सामने उसलूब से पेश आए, आप नरमी इख्तियार करें, आपकी बात में नरमी हो ये पेश करें आप, उसके बाद देखें कि आपकी बात का असर क्या होता है। सुभान अल्लाह, तो हारून और मूसा दो गए और फिरौन से एक लंबी गुफ्तगू शुरू हो गई और छड़ी की दोबारा तारीख जिंदा हो गई। ये छड़ी देखिए कितने जबरदस्त काम आई। अब जब फिरौन के मजलिस में पहुंचे और फिरौन ने जब मूसा को देखा तो फौरन फिरौन ने कहा فعلت فعلتك التي فعلت وانت من الكافرين, तो वो है जिसने हमारे आदमी को मारा और उसके बाद चुपके से रफू चक्कर हो गए, अब वापस आए हो, हमारी नियमतों को तुमने खाया है, हमने पाला है, तुम्हें पोसा है, तुम्हें सब कुछ हमने किया और हमारे आदमी को तुमने मार डाला और उसके बाद रफू चक्कर हो गए। तो फिरौन ने एहसान गिनवाए, है ना, एहसान गिनवाना किसका शेवा है, काफिरीन का शेवा है, मोमिनीन एहसान नहीं गिनवाते, मोमिनीन एहसान करते हैं और भूल जाते हैं, ये काफिरीन का शेवा है जो एहसान करके एहसान गिनवाते हैं कि हमने तुम्हारे लिए किया, तुम्हारे लिए वो किया। फिरौन ने वही कहा कि तुम्हें हमने पाला पोसा, तुमने क्या कुछ नहीं दिया और तुमने वो काम किया जो तुम्हें नहीं करना था।
और जब मूसा अलैहि सलाम ने ये एहसानात को सुने तो फौरन कहा फअलतुहा इज़ा वाना मिनल ज़ालिन, हां हमने किया जब हम नहीं जानते थे सीधा रास्ता क्या है, हमने किया, सही बात है, हमको नहीं मालूम था कि सीधी राह क्या है, अब तुम्हारे पास मैं सीधी राह लेकर आया हूं, अब मैं तुम्हारे पास तौहीद लेकर आया हूं। और उसके बाद तौहीद बयान करना शुरू करते हैं, कहते हैं कि फिरौन से मान लो कि अल्लाह एक है, उसके अलावा कोई माबूद बरहक नहीं। जब देखा फिरौन कि मूसा अलैहि सलाम से गुफ्तगू नहीं कर पा रहा है तो मूसा अलैहि सलाम से उसने पूछा कि तुम्हारा मौजज़ा क्या है, क्या है तुम्हारे पास, तुम्हें आखिर अल्लाह ने नबी क्यों बनाया है, तुम्हारे अंदर वो चीज क्या है जो दूसरों के पास नहीं है। तो मूसा ने छड़ी फेंकी, मूसा ने छड़ी फेंकी तो छड़ी फिर अजदा बन गया, और उसके बाद अपने हाथ को ग्रेबान में डालकर निकाला तो चकाचौंध रोशन हो गई हाथ। तो फिरौन ने जब देखा कि अजीब गरीब मौजज़ा है, छड़ी फेंक रहे हैं तो अजदा बन गया, फौरन उसने कहा कि ये तो जादूगरी है, मूसा अपनी जादूगरी दिखा के जमीन में फौकियत हासिल करना चाहता है, हमारी सल्तनत को छीनना चाहता है, ऐसी वैसी बातें कही और तोहमत लगाया मूसा पर। और मूसा ने एक बार नहीं, दो बार नहीं, कई मरतबा मजलिस में हाजिरी दी और बार बार समझाने की कोशिश की, आखिरकार फिरौन ने कह दिया कि अगर तुम सच्चे हो तो चलो मुनाजरा हो जाए, तुम्हारे और हमारे दरमियान एग्जीबिशन का दिन है, तुम आ जाओ, हम भी ढेर सारे जादूगरों को लेकर पहुंच जाएंगे, वहां तुम्हारा एक कमाल दिखाना। मूसा ने कहा कि ठीक है, हम तैयार हैं। और फिरौन ने बहुत बड़े मजमे को बुलाया, जादूगरों को बुलाया, बहुत बड़ी तादाद थी उनकी, और कहा कि अब चलो दिखाओ तुम्हारा मौजज़ा। अब जैसे ही लोग जमा हो गए, जादूगर जमा हो गए, एक तरफ मूसा अकेले हैं, और मूसा ने जादूगरों से पूछा कि तुम फेंकोगे कि हम फेंके, तुम फेंकोगे छड़ी के हम फेंकेंगे। उनको मालूम था कि मूसा के पास मौजज़ा, उनके हिसाब से जादूगरी है, छड़ी फेंकते अजदा बनना है। तो सब छड़ियां लेकर हाजिरी दे दी। अब सब ने मिलकर जब जमा होकर गुफ्तगू शुरू की तो मूसा ने पूछा कि तुम फेंकोगे कि हम फेंकेंगे। उन लोगों ने कहा कि चलो हम फेंकते हैं, तो सब ने फेंका, सबकी छड़ियां सांप बन गई। अब मूसा जब इन देखा कि सबकी छड़ियां सांप बन गई, ये समझे रहे थे कि सिर्फ इनकी छड़ी सांप बनती है, दूसरों की छड़ियां थोड़ी सांप बनेगी, डर गए। फिर अल्लाह ने कहा ला तकफ, डरो मत, अलकिहा अलकिहा, ऐ मूसा फेंको तुम, अलकिहा तलकफ मा सनउ इन्नमा सनउ कैदु साहिर वला युफलिहु साहिर हैथु अता, कहा कि फेंको, देखो होने वाला क्या, अब तुम फेंकोगे तो होगा ये कि तुम्हारा अजदा सब अजदों को निगल जाएगा। और ये तो ये लोग जो कर रहे हैं जादूगरी है, जादूगरी आंखों का धोखा है, और जादूगर कभी जीतने वाला नहीं है। तो मूसा डरते डरते अपना अपनी छड़ी फेंके तो बड़ा अजदा बन गया, और देखते ही देखते अजदा सब सांपों को निगलने लगा, सबको खा गया। और उसके बाद सब जो जादूगर थे उनको मालूम था कि ये असल में आंखों में पट्टी बांध रहे हैं, लोगों के दिमागों में पर्रा डाल रहे हैं, ये उनके जो है साजिश, उनके अंदर ए फरेब था, धोखा दे रहे थे, असल में थोड़ी सही होता है। लेकिन जब उन लोगों ने देखा कि मूसा की छड़ी वाकई अजदा बन गई है तो उन्हें मालूम है कि जादूगरी क्या है, मौजज़ा क्या है, उनके अंदर वो फर्क करने का मादा था। तो इसीलिए कुरान कहता है सजदू, सब मूसा के इस मौजज़े को देखकर सजदे में गिर गए, और सब ने कहा आमन्ना बिरब्बी हारून व मूसा, हमने हारून और मूसा के खुदा पर ईमान ला लिया। और फिरौन जब देखा कि सब ये जो इन्हें बतौरे दलील उन्होंने पेश किया था, ये सब उनके जादूगर थे, समझ रहा था कि सब मिलके मूसा का मुंह बंद कर देंगे, लेकिन देख रहा है कि सब ईमान ला ले, और फौरन गुस्से में आया, कहने लगा कि तुम लोग सब प्रोग्राम बनाकर इधर हाजिरी दिए हो, है ना, तुम सब मिल चुके हो, रात में तुम लोग बैठ के प्रोग्राम डाले ताकि मेरे सल्तनत को छीन ले, हरगिज है तुम आपस में मिले हुए हो। और फौरन कहा कि जादूगरों को कत्ल कर दिया जाए, और जादूगरों ने कहा कि तू जो करना चाहे कर ले, हम ईमान नहीं छोड़ने वाले। अजीज दोस्तों यही ईमान है, ईमान आदमी के दिल में आ जाए, यकीन आदमी के दिल में आ जाए, दुनिया की दौलत, ये दुनिया की ख्वाहिश, ये जिंदगी, ये सब कुछ कुछ भी नजर नहीं आती। और मूसा ने उन्हें डराया, कहा कि जान से मार दूंगा, लेकिन कहा कि नहीं, हम थोड़ी तुम्हारे जो है ये फरदों को पर ईमान लाएंगे, हम तो एक अल्लाह पर ईमान ला चुके। उसके बाद मजलिस खत्म हुई, मूसा फिरौन खामोश रह गया। देखिए छड़ी, छड़ी मूसा के लिए एक अहम चीज थी। अब देखिए उसके बाद हुआ क्या। अब हम जानते हैं कि लंबी बहसें हुई, अल्लाह ने फिरौन को आजमाया, फिर मूसा अलैहि सलाम को आजमाया, और आखिरकार अल्लाह ने मूसा को यह हुक्म दिया कि तुम चलो क्या करो, अब बनी इसराइल को लेके बस्ती छोड़ दो।
अब हो गया, फिरौन को हमने समझा दिया और फिरौन को हमने दूसरे पांच निशानियां दिखाए। क्या निशानियां अल्लाह कहता दिखे, फरसलना अलैहिम तूफान वल जराद वल कुम्मुल वल ज़फादिया वल दम आयात मुफसलात। पांच अल्लाह ताला ने अजाबे भेजी। क्या है? सबसे पहले तूफान। जब दोनों के दरमियान दावत का काम चल रहा था, मूसा सिलसिला जारी रखे हुए, तो जब उन लोगों ने इनकार किया तो अल्लाह ने तूफान भेजा। मिस्र में तूफान आया, ढेर सारा नुकसान हुआ और बनी इसराइल के स्लम एरिए में कुछ भी हुआ नहीं, वैसे ही वैसे ही तूफान आया, फिरौन की बस्ती बर्बाद हो गई। और उसके बाद अल्लाह कहता है तूफान वल जरात, टिड्डी, टिड्डियां बस्ती में आने लगी और इतनी टिड्डियां हो गई कि जिंदगी जीना मुश्किल हो गया। और कहा जाता है कि टिड्डियां आकर लोहे में बैठकर लोहे को खाना शुरू कर दिया, यहां तक कि घर पूरे डिसमेंटल होकर गिरने लगे, घर के रूट्स को उन लोगों ने खा लिया। ऐसे किस्म के टिड्डियां थे जो बहुत ज्यादा नुकसान हुआ आले फिरौन को, फिरौनियों को। और उसके बाद अल्लाह कहता है वल वल कुम्मुला, जू, इंसान के सर में जो जू आता है, ये जू इतना ज्यादा बेहतात हो गया कि हर जगह जू ही जू था। सोते तो जू, चलते तो जू, जिस्म में जू, उसके जिस्म में जू, हर जगह यही। इतने परेशान हो गए कि मौत देखने लगे, कई लोग मर गए। तीसरी निशानी वो वफाद है। और उसके बाद मेंढक, कहा जाता है अगर कोई आदमी पानी पीने के लिए पानी का प्याला उठाए तो उसमें से मेंढक उछलता था, खाने के लिए बैठे तो वहां से मेंढक उछलता था, हर तरफ मेंढक। इतनी अजियत हुई कि बहुत परेशान हो गए लोग, सारे बस्ती में मेंढक, हर तरफ तकलीफ, अजाब था अल्लाह की तरफ से। वह दमा, और पांचवा मोजा ये कि अल्लाह ने हर तरफ खून ही खून कर दिया, चारों तरफ खून, कच्चा खून। नहल की नदी में जाते पानी लाने के लिए, घर पहुंचे तो पानी डाल रहे हैं तो उधर से खून निकल आता है, पानी पीने के लिए उठाते हैं तो उसमें से खून निकल आता है, लोगों के जिस्म में खून और चारों तरफ खून, एक कच्चा खून चारों तरफ आम हो गया। तो पांच पांच निशानियां, पांच पांच अजाब आए। कब? जब मूसा ने फिरौन पर साबित कर दिया कि तौहीद हक है, उसने इनकार किया तो ये पांच अजाब दिए। और आले फिरौन, फिरौन जब भी ये अजाब आते फौरन मूसा से इल्तिजा करते, कहते कि मूसा तुम कहते हो कि तुम्हारा रब परेशानी को दूर करता है, अब दुआ करो कि हमसे परेशानी दूर हो जाए। तूफान आया तो दुआ करवाए, तूफान चला गया। और उसके बाद टिड्डी का मसला आया तो मूसा से दुआ करवाए, टिड्डी का मसला चला गया। और उसके बाद जूं का मसला आया, मूसा के पास इल्तिजा किए, मूसा ने अल्लाह को पुकारा तो जूं का मसला खत्म हो गया। उसी तरीके से मेंढक का मसला और उसी तरीके से खून का मसला, जब भी परेशानी आती मूसा से मांगते और मूसा अल्लाह से दुआ करते तो परेशानियां दूर हो जाती। लेकिन उसके बावजूद भी ये फिरौन ईमान लाने के लिए तैयार नहीं था, ना बनी इसराइल को छोड़ने के लिए तैयार है। तो आखिरकार अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि चलो बनी इसराइल को लेकर बस्ती छोड़ दो। तो मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को लेकर बस्ती छोड़ने के लिए निकले। हम जानते हैं पूरी तफसील क्या है कि जा रहे हैं, लगभग 12,000 बनी इसराइली हैं, सब नहते हैं, मामूली लोग हैं, जिस्म में पुराने कपड़े पहने हुए हैं, कोई सिपहसालार लोग नहीं है, जिंदगी भर की कसम फुर्सी, भूख को प्यास ने इन्हें उजाड़ दिया था। अब मूसा के साथ निकले और सब जा रहे हैं अब समंदर की तरफ। अब जैसे फिरौन को खबर पहुंची कि पूरे बनी इसराइल निकल गई तो अपने साथ लश्कर को लाया, मजबूत ताकत के साथ इनका ताकुब किया, चाहता था कि सबको नेस्तनाबूद करे। और इतनी तेजी से आया कि बहुत करीब हो गया, यहां तक कि मूसा अलैहिस्सलाम के साथ बनी इसराइल जो थे पलट कर देख रहे थे तो फिरौन का लश्कर नजर आ रहा था और चीख कर कहने लगे या मूसा इन्ना ला मुद्रकून, ए मूसा तुमने क्या कर दिया, आगे से मौत, आगे पानी है और पीछे से लश्कर फिरौन का, लश्कर जर्रार, मुसल्लह असलहा लेस लोग आ रहे हैं, हम थोड़ी उनसे मुकाबला कर सकते हैं, आगे से भी मौत, पीछे से भी मौत, मूसा तुमने हमको फंसा दिया है। मूसा को देखकर चिल्लाने लगे, कहा कि हमको बर्बाद कर दिया तुमने। और मूसा अलैहिस्सलाम पलट कर देखे कि लश्कर बिल्कुल करीब आ गया। मुफसिरीन कहते हैं कि उनमें से अगर कोई आदमी एक तीर मारे, एक तलवार चलाए तो बनी इसराइल के पीठ में गिरे, उतने करीब हो गए थे, उतना करीब हो गए। और मूसा अलैहिस्सलाम एक तरफ खड़े हुए हैं और ये कह रहे हैं कल्ला इन्ना मअया रब्बी सयहदीन, हरगिज नहीं, ऐसा हो नहीं सकता, ये हुक्म तो अल्लाह का था, अल्लाह ने हुक्म दिया कि बस्ती छोड़ दो, मैं साथ बनी इसराइल को लेकर निकलूं, ये अल्लाह का हुक्म था, अल्लाह कभी भी मुझे रायगा नहीं करेगा, अल्लाह कभी भी मेरी दुआ को बेकार नहीं करेगा, हरगिज ये हो नहीं सकता, चीखने लगे इन्ना मअया रब्बी, मेरे साथ मेरा रब है, यही तवक्कुल। अजीज दोस्तों देख रहे हैं कि पूरे दरवाजे बंद, आगे से मौत, पीछे से भी मौत, लेकिन अल्लाह पर उम्मीद नहीं छोड़े, अल्लाह पर तवक्कुल बेकार नहीं हुआ, यही मोमिन का शेवा होना चाहिए।
अल्लाह पर उम्मीद उसकी खबत खत्म ना हो। ये ना समझे कि अल्लाह ने हमको हाथ दे दिया, ये ना समझे कि अल्लाह ने हमसे हाथ उठा लिया, ये ना समझे कि अल्लाह की मदद नहीं आएगी। ये होता नहीं है, कभी भी होता नहीं। अल्लाह की मदद आएगी, लेकिन उस वक्त आएगी जब मामला संगीन हो और तुम्हें याद हो कि अल्लाह की मदद क्या होती है। और अल्लाह ताला कुरान में जा बजा कई जगह कहता है कि इससे पहले वालों को इतने अजाब आए, वो चीख कर कहने लगे अला मता नसरुल्लाह, अल्लाह की मदद कब आएगी? और अल्लाह जवाब में कहता है अला इन नसरुल्लाह करीब, खबरदार हो जाओ अल्लाह की मदद करीब आने वाली है। देख रहे हैं सामने से पानी, पीछे से लश्कर, मौत करीब है। और 12,000 की ये निहत्ती तादाद जिसमें बच्चे बूढ़े औरतें कुछ भी नहीं, इनके पास लड़ने के लिए कुछ भी नहीं कर सकते। अगर लश्कर करीब आ जाए, मारना चाहे तो आनन फानन गाजर मूली की तरह इन्हें काट दे। लेकिन मूसा ने तवक्कुल नहीं छोड़ा, कहते रहे इन माई रब्बी सयहदीन, मेरे साथ तो मेरा अल्लाह है, अभी हिदायत की रोशनी आने वाली है। और जब कह रहे थे फौरन अल्लाह का हुक्म आया, फिर छड़ी काम में आई। अल्लाह ने कहा फद्रिब असाकल बहर, अब मारो इस छड़ी को समंदर में, छड़ी को अब मारो समंदर में। मूसा अलैहि सलाम ने फिर छड़ी को इस्तेमाल में लाया और छड़ी को समंदर में मारा तो अल्लाह कहता है फकान कुल्लु फिरकिन कत्तौदिल अजीम, दोनों पानियां पहाड़ के मानिंद दोनों तरफ रुक गए और बीच में से एनएच नेशनल हाईवे निकल आया, बिल्कुल सूखी जमीन। और उसके बाद मूसा अलैहि सलाम अपने लोगों को लेकर पार हो गए और पीछे से फिरौन ने ये ख्वाहिश दिखाई कि वो भी पार हो जाएगा। जब अल्लाह ने चाहा तो समंदर के बीच में आ गया और अल्लाह ने डुबा दिया उसे, फिरौन और उसके पूरे कौम को अल्लाह ने नेस्तो नाबूद कर दिया। और जब डूब रहा था तो चीख चीख कर कहने लगा आमंतु बिरब्बी हारून व मूसा, मैं हारून मूसा बनी इसराइल के रब पर ईमान लाता हूं। अल्लाह कहता है आल आन वक़द असैत व कुंत मिनल मुफ्सिदीन, अब ईमान ला रहे हो जबकि इससे पहले तुम फसाद बर्पा कर रहे थे। अल्लाह ने उसके ईमान को कबूल नहीं किया। हदीसों में आता है मोहम्मद रसूलुल्लाह कहते हैं कि जिब्राइल वहां पर पहुंच गए और फिरौन जब मुंह खोल रहा था तो खाक से उसके मुंह को भर दिया। कहीं इसकी चीख पुकार को अल्लाह सुनकर कहीं इसे माफ ना कर दे, अल्लाह इसके जराइम बहुत ज्यादा है। सुभानअल्लाह, अल्लाह की रहमत देखिए, अल्लाह माफ कर सकता है, इम्कान है उधर, लेकिन जिब्राइल ने मुझे खाक डाल के बंद कर दिया और फिर डूब गया। अजीज दोस्तों, छड़ी फिर इस्तेमाल में आई, छड़ी को मारे तो दोनों तरफ पहाड़ खड़ गए पानी के। और उसके बाद मूसा अलैहि सलाम साथ लेकर निकले और इस छड़ी के वाकया सुनिया और आगे बढ़े तो अब बनी इसराइल ने फिर नाफरमानी की, उन लोगों ने भछड़े की इबादत कर डाली तो भटक गए। अब सेना के सहरा में इधर घूम रहे हैं, उधर घूम रहे हैं, इधर घूम रहे हैं, कहीं रास्ता नहीं मिल रहा है। लगभग अल्लाह ताला ने 40 साल इन्हें गुमराह कर दिया। मूसा अलैहि सलाम साथ हैं लेकिन बछड़े की इबादत कर डाली इन लोगों ने, जो बहुत बड़ा जुल्म था। मुवाहिदीन को यह करना नहीं था लेकिन जहालत में भरे ये लोग, इन लोगों ने शिर्क कर दिया, बछड़े की इबादत कर डाली तो अल्लाह ने इन्हें गुमराह कर दिया। 40 साल तक भटक रहे हैं भूल भुलैयों में। कहा जाता है कि एक रास्ते से जाते फिर 2 साल के बाद फिर उसी रास्ते से जा रहे थे, समझ में नहीं आ रहा कि कहां से निकले। तो सेना के उस डेजर्ट में अल्लाह ने इन्हें घुमा दिया, 40 साल तक घूमते रहे। उसी अस्ना में जब भी इनको पानी की जरूरत पड़ती है अल्लाह पानी लाता। एक मरतबा आए, आकर कहने लगे कि मूसा हमें पानी चाहिए, हमें पानी चाहिए। अल्लाह कहता है देखिए वइज सस्का मूसा लि रब्बी वइज सस्का मूसा लि कौमिही قلنا فاضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل اناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الارض مفسدين। आके कहने लगे मूसा हमें पानी चाहिए तो अल्लाह ने कहा कि फिर छड़ी को इस्तेमाल में लाएं, इस छड़ी को लेकर जाकर पत्थर में मारें आप। मूसा लेकर गए और छड़ी को पत्थर से मारने लगे, यहां तक कि पत्थर फूटकर 12 उसमें से छर्रे निकल आए, ताकि बनी इसराइल के अंदर 12 कबाइल हैं, हर कबीला उसके लिए एक जगह मुकरर करके वहां से पानी पी जाए। तो 12 कबीले थे, 12 कबीले के लिए 12 झर्रे, और ये झर्रे कैसे निकलाए? यही छड़ी से, छड़ी को मारा तो झर्रे निकलाए। देखिए छड़ी का कमाल अभी खत्म नहीं हुआ, अभी बात आगे बढ़ रही है। बुखारी की रिवायत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि एक मरतबा हुआ है कि मूसा अलैहि सलाम आमतौर पर ये बनी इसराइलों के साथ मिलकर नहाते नहीं थे और इतनी उनके अंदर हया थी कि उनका जिस्म नजर नहीं आता था, कभी भी लोगों के सामने सीना तान के निकलते नहीं थे, हमेशा लिबास में रहते, इतनी ज्यादा हया थी उनके अंदर, कोई उनके जिस्म को देख नहीं सकता सिवाय हाथ चेहरे पैर के, है ना, उतनी हया थी उनके अंदर। मोमिन के अंदर हया होती है, आजकल तो हया समझिए कि डिक्शनरी से लोगों ने नाम निकाल दिया है,
उनकी डिक्शनरी में हया शर्म की कोई चीज नहीं। इसीलिए आप देखते हैं कि सर उनके झुंगुर जैसे होंगे, कोई मसला नहीं होगा, कोई शर्म नहीं आएगी। कपड़े फाड़ लेंगे उसके बाद पहनेंगे, है ना, और कपड़े फटे हुए रहेंगे और ऐसे कपड़े पहनेंगे कि पीछे से देखने वाला नमाज में आदमी उसके नमाज में खलल पैदा हो जाए। लेकिन ये साहब पहनते फिरेंगे, इनके लिए कोई मसला नहीं है, क्योंकि हया खत्म हो गई, शर्म खत्म हो गई। आप मोबाइल गलती से ले लीजिए, ऐसी ऐसी तस्वीरें नजर आएंगे कि इंसानियत सर पीट कर रह जाएगी, है ना। इनके लिए कोई परेशानी नहीं, क्योंकि हया नहीं है। इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस में कहा, इदा लम तस्तही फसना माशित, अगर तुम्हें हया नहीं आए तो जाके मरो, जो चाहे करना चाहे करो। हया ही सब कुछ है, शर्म नहीं आती तुम्हें। मोमिन को चाहिए सबसे पहले अल्लाह से शर्म आए, उसके बाद अल्लाह के बंदों से शर्म महसूस करे। आज अजीज दोस्तों, शर्म, हया, ये शाइनस, ये ऐसे अल्फाज हैं जो पुराने लोग कहते थे, अब ये सब निकाल दिया गया है, है ना। अब ये कहा जाता है औरतों से कि तुम बोल्ड रहो, मर्दों से बात करो, है ना, कोई मसला नहीं। बोल्ड के नाम से बहाए काम कर रहे हैं, है ना, पर्दे डाल डाल कर तुम क्यों अपने घरों में बैठी हो, अब चलो हिम्मत से बाहर आओ, शर्म को उठाकर फेंको, बेहयाई आम हो गई। अजीज दोस्तों, हया शर्म खत्म हो जाए, बेहयाई आम हो जाएगी, बेहयाई आम हो जाएगी। आदमी को शर्म नहीं आए, ये आदमी इंतहाई बदतरीन आदमी है। हया एक बहुत जबरदस्त सिफत है। इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से सहाबा कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतनी हया शर्म आती थी, गोया के छोटे बच्चे थे उतनी शर्म हया आती थी। अगर कोई आदमी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ पकड़ ले, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पास से अपना हाथ नहीं छिनाते, शर्म आती थी, ऐसी हरकत नहीं करनी चाहिए। अगर कोई आदमी मजलिस में सख्त अल्फाज बोल दे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शर्म आती कि उसी अल्फाज से वापस जवाब दे। शर्म हया ये तमाम अखलाक की चोटी है। अगर किसी के अंदर शर्म हया आ गई, याद रख लीजिए ये आदमी बेहतरीन अखलाक वाला है, बेहतरीन अखलाक वाला। तो अजीज दोस्तों, शर्म हया मूसा अलैहिस्सलाम के अंदर बहुत ज्यादा थी, तो उनका जिस्म नजर नहीं आता था। अब बनी इसराइल, अब ये लोग क्या कहने लगे, कहने लगे कि मूसा इस वजह से अपने कपड़े हमारे सामने नहीं उतारते क्योंकि इनके जिस्म में लेप्रोसी है, इनके अंदर वो जर्ब की बीमारी है, इनके अंदर फलां बीमारी है, इनके अंदर फलां बीमारी है, ये कह के अफवाहें उड़ाने लगे। इस वजह से मूसा कपड़ा उतार कर हमारे साथ नहाती नहीं है। अब अल्लाह ने चाहा कि ये बता दें कि अल्लाह के अनबिया ऐब उनके अंदर नहीं होते, उनके अंदर खामियां नहीं होती, वो बिल्कुल साफ लोग होते हैं। तो हुआ एक मरतबा ये कि मूसा अलैहिस्सलाम अपने कपड़े को उतार कर बनी इसराइल से दूर एक जगह चले गए, वहां पर एक फतरे पर अपने कपड़े को रखा और उसके बाद जाकर नहाने लगे। नहाकर जब वापस आए तो ये देख रहे हैं कि ये जो पत्थर है उड़कर भाग रहा है, अजीबोगरीब चीज, और पीछे से फतरे के भाग रहे हैं, भाग रहे हैं, यहां तक कि पत्थर बनी इसराइल के सामने आकर रुक गया और मूसा अलैहिस्सलाम उस कपड़े को उठाने लगे और लोगों ने देख लिया कि इनके जिस्म में कोई खामी नहीं है, इन्हें कोई बीमारी नहीं है, तमाम बीमारियों से मुबर्रा है। और उसके बाद कपड़े उठाए, जल्दी से ऊपर डाल लिए और उसके बाद फिर छड़ी को इस्तेमाल में लाए, छड़ी से पत्थर को मारा खूब। नबी सासम कहते हैं चार पांच ऐसे मार मारे कि पत्थर के ऊपर जख्म आने लगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि पत्थर को मूसा अलैहिस्सलाम ने क्यों मारा, पत्थर में क्या फायदा है, पत्थर की क्या गलती है। मुफसरीन कहते हैं कि पत्थर गैर मामूली पत्थर था, जब इसने भागा तो मार का मुस्तहिक हो गया। आमतौर पर पत्थर भागते नहीं, ये तो भाग गया था, तो इस वजह से मार खाने का मुस्तहिक हो गया, फुल एलिजिबिलिटी इसके अंदर आ गई कि वो मार खाए मूसा के पास। तो चार पांच मार खूब लगाए, यहां तक के पत्थर पर असर नजर आने लगे। तो ये छड़ी अजीज दोस्तों गैर मामूली छड़ी थी और मूसा अलैहिस्सलाम के साथ हमेशा रही। और अल्लाह ताला ने इस वाक़े को बेहतरीन अंदाज में कहा सूरह अहज़ाब के अंदर, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तकूनू कल्लज़ीना आज़ा मूसा फबर्रअहु अल्लाहु मिम्मा क़ालू व काना इंदल्लाहि वजीहा। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, उन लोगों की तरह मत रहो जिन लोगों ने मूसा को अज़ियत दी, कहा कि तुम्हारे अंदर फलां खामी है, तुम्हारे अंदर फलां खामी है, वैसे हरगिज मत रहो। मूसा तो बड़े नेक आदमी है, अल्लाह के पास उनका बड़ा मरतबा था। अल्लाह ने मूसा की तारीफ की कुरान के अंदर। तो अजीज दोस्तों, ये छड़ी की वाक़ियात बहुत लंबे वाक़ियात है। फिर हुआ क्या, ये छड़ी मूसा अलैहिस्सलाम के साथ रही और हमेशा यही मौजा दिखाती रही। और जब मूसा अलैहिस्सलाम गुजर गए, ये छड़ी को बनी इसराइल ने अपने साथ बड़ी हिफाजत से रखा, अपने पास बड़ी हिफाजत से रखा। और इसी को ताबूत कहते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम जाने के बाद मूसा अलैहिस्सलाम ने जो छड़ी इस्तेमाल की, मूसा अलैहिस्सलाम ने जो कपड़े इस्तेमाल किए, उसे बनी इसराइल ने एक संदूक में डालकर अपने पास रख लिया। और यह संदूक बड़ा बाबरकत संदूक था। जब भी बनी इसराइल के पास ये संदूक होता, बनी इसराइल को जीत मिलती।
अगर ये संदूक उनसे जाया हो जाए बनी इसराइल हार जाती। इसके बहुत सारे वाकया थे, ये मौजू से खारिज है इसलिए हम उसे बयान नहीं कर रहे। अब इसमें नुक्ते की बात यह है कि उस इसे ताबूत कहते हैं, संदूक को क्या कहते हैं, ताबूत कहते हैं, और इस संदूक के अंदर ये छड़ी थी और बनी इसराइल ने इसे जाया कर दिया अपने आपस झगड़े में, आपस इख्तलाफ में। और उसके बाद अल्लाह ताला ने कई मर्तबा इन पर अजाब लाए, कभी बुख्त नसर आया तो कभी रूमी आए, इनकी पूरी बस्ती को ईंट से ईंट बचा दी, कोई बचा नहीं। उसी में ये संदूक जाया हो गया। अब जैसे ये संदूक जाया हो गया इनके लिए हमेशा के लिए फटकर दी, और जब भी अल्लाह के गजब आया उनके पास ये संदूक जाया हो जाता है। बहरहाल ये मूसा अलैहि सलाम का असा था अजीज दोस्तों, ये मूसा अलैहि सलाम का असा था। अब मूसा अलैहि सलाम के मौजज़ात में से आपने सुन लिया, पूरे मौजज़ात आपने सुन लिए। पहला कई साल की कहसाली, उसके बाद ग़िज़ा में कमी, उसके बाद छड़ी, उसके बाद चकाचौंध रोशनी, और उसके बाद आपने तूफान सुना, उसके बाद आपने सुना टिड्डी, उसके बाद आपने जुओं के ताल्लुक से सुना, उसके बाद मेंढक, और उसके बाद खून। ये मूसा अलैहि सलाम के 9 मौजज़ात थे जिसे मूसा अलैहि सलाम ने दिखाए। और उसी तरीके से एक और एक मौजज़ा का भी जिक्र कुरान के अंदर है। अल्लाह कहता है वइज़ रफ़अना फ़ौक़हुम अत्तूरा, एक मर्तबा हुआ है कि जब इन लोगों ने शिर्क कर दिया, बहुत बड़ी गलती की, तो मूसा अलैहि सलाम ने अपने साथ 70 लोगों को लेकर चिल्ला किए तूर पहाड़ पर, तूर की पहाड़ी पर 70 लोगों को लेकर गए, और 70 लोग गए उधर 40 दिन तक रोजा रखे। 40 दिन के बाद अल्लाह ताला ने उन्हें क्या दिया, तौरात दिया, तौरात की अजीम किताब अल्लाह ताला ने उन्हें दी। ये लोग उसे लेने के लिए तैयार नहीं थे, मूसा से कहने लगे कि इस तौरात को आप रखिए, खोल कर देखिए, इसमें जो भी चीजें हमको पसंद आएगी लेंगे, मुश्किल चीजों को हम नहीं लेंगे, मुश्किल चीजों को हम नहीं लेंगे। अब जैसे ये कहना था, कुरान ने कहता है वरफअना अलैहिम तूर, हमने तूर की पहाड़ी को उनके ऊपर कर दिया, पूरी पहाड़ी ऊपर हो गई, और कहा गया कि ले रहे हो या फिर पहाड़ ऊपर डाल दे, तो जबरदस्ती उन लोगों ने ले ली और पहाड़ नीचे हो गया। तो पूरी पहाड़ी को अल्लाह ने उस तौरात के लिए ऊपर उठा ली। उसी तरीके से एक मौजज़ा बोल के खत्म कर देते हैं ताकि कल एक दूसरा मौजू शुरू करें। बनी इसराइल में एक मर्तबा हुआ है कि एक साहब थे जो बड़े मालदार आदमी थे, काफी माल था उनके पास, काफी दौलत थी, उनके कोई बच्चे नहीं थे, सिर्फ उनके भाई के बच्चे थे। अब ये आदमी बूढ़ा आदमी मरता नहीं था, ये भाई के भतीजे ये चाहते थे कि बूढ़ा मर जाए तो विरासत में कुछ मिल जाए, लेकिन बूढ़े कुसट साहब मरने के लिए नाम ले ही नहीं रहे, जिंदे हैं अभी तक। तो हुआ एक एक भतीजा निकला, रात में उसने कत्ल कर दिया, कत्ल करके नाश को लाकर उसने किसी एक दूसरे आदमी के दहलीज में डाल दी, और खामोशी से रफू चक्कर हो गया। दूसरे दिन सुबह जब देखे कि बूढ़ा आदमी मर गया, उसकी नाश पड़ी है, तो हंगामा मचने लगा, और दौड़कर जिसे कत्ल किया वो भी दाखिल हो गया, वो भी पुकारने लगा कि मेरे चाचा मर गए हैं, पता नहीं किसने कत्ल किया। अब बड़ा हंगामा हो गया, तो लोगों ने कहा कि चलो हमारे पास तो अल्लाह के नबी मौजूद है मूसा अलैहि सलाम, उनसे जाके पूछते हैं कि हल क्या है। तो लोग निकल कर आए और आके कहने लगे कि हमारे फुलां साहब का कत्ल हो गया, पता नहीं कातिल कौन है, आप अल्लाह से पूछ कर बताएं कि किसने कत्ल किया। तो मूसा अलैहि सलाम ने डराया लोगों को, बताया कि कौन कातिल है सामने आ जाए, ये बहुत बड़ा जुर्म है कत्ल करना, लेकिन कोई नहीं सामने आया। बनी इसराइल लोग थोड़ी आएंगे, इन्हें तो छड़ी चाहिए, लकड़ी चाहिए, जब तक लकड़ी नहीं पड़ेगी काम नहीं आएगा। तो मूसा अलैहि सलाम ने अल्लाह से पूछा कि क्या करें, तो अल्लाह ने कहा कि एक बछड़ा लाएं और उसे ज़बह करें, एक गाय लाएं उसे ज़बह करें। कुरान ने बड़े अच्छे अंदाज से कहा इन अल्लाह यामुरुकुम अन तज़बहु बकरा قالوا اتتخذنا هزوا قال اعوذ بالله ان اكون من الجاهلين। फौरन मूसा ने कहा लोगों को जमा करके जाओ, जाके एक गाय को ज़बह करो। कौम वालों ने कहा कि मजाक कर रहे हो, हम तुम्हारे पास आए हैं मसले का हल पूछने के लिए, किसने कत्ल किया और तुम हमसे कह रहे हो कि जाके बकरा ज़बह करें, गाय ज़बह करें, ये क्या मामला है। मुफसरीन ये कहते हैं कि असल में अल्लाह ने गाय ज़बह करने का हुक्म इस वजह से दिया कि इनके दिल में गाय की मोहब्बत बहुत दूर तक पहुंच गई थी। अल्लाह कहता है इनके दिल में बछड़े की खैर मामली मोहब्बत पैदा हो गई, शैतान की तरफ से था, है ना, ये बछड़े की मोहब्बत, ये बछड़ा बहुत परेशान करता है। आप देख रहे हैं पूरी पूरा हिंदुस्तान हल रहा है, पूरा इसराइल हिल रहा है, सारी दुनिया परेशान है सिर्फ इस बछड़े की वजह से। आज भी यहूद एक बछड़े के इंतजार में, जो पूरे का पूरा लाल होगा, जिसका नाम उन लोगों ने मेलोडी रखा है, इंतहाई बेकरारी से इसका जो है इंतजार कर रहे हैं कहीं का निकल ना जाए, और ये समझते हैं कि बछड़ा निकला है तो इनका वक्त दुरुस्त हो जाएगा।
ये बशरा निकल आया तो पूरे बनी इसराइल की हुकूमत सारे दुनिया में हो जाएगी, ये इनके खुराफात में से है। तो ये बशरा अजीज दोस्तों हमेशा से एक अजीब गरीब मामला था, इस वजह से अल्लाह ने देखा कि बनी इसराइल इनके दिल में बछड़े की मोहब्बत है। जैसे मौका आया अल्लाह ने कहा कि तुम्हारे हाथों से ज़बह करो ताकि तुम्हें मालूम हो जाए कि ये गाय है, खुदा नहीं है, ये गाय है बछड़ा, इसकी इबादत नहीं होती, ये तुम्हारा खुदा हो नहीं सकता, चलो तुम्हारे हाथों से ज़बह करो। इन्ना अल्लाह यअमुरुकुम अन तज़बहु बकरा قالوا اتتخذون هزوا قال اعوذ بالله ان اكون من الجاهلين। अब जैसे ही बछड़े का हुक्म हुआ, गाय का हुक्म हुआ, पूछने लगे कि एक गाय कैसी होनी चाहिए। इन्नल बका मा ही, ए मूसा अलैहि सलाम अल्लाह से पूछिए कि गाय क्या है, क्या होना चाहिए। قال انه يقول انها بقره لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك, कहा कि ये बकरा, ये गाय ऐसी होनी चाहिए जो ना बूढ़ी हो ना नौजवान हो, दोनों के बीच में होनी चाहिए। और फिर उन्होंने कहा قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها, अच्छा ये बात है तो अल्लाह से पूछो कि इसका रंग क्या होना चाहिए। मस्ती देखिए, रंग क्या होना चाहिए, कहा गया कि बछड़ा ज़बह कर देना चाहिए था, लेकिन इनके अंदर जो जो शरारत थी वो तो दिखानी थी। उन लोगों ने फौरन पूछा कि अच्छा बताओ कि रंग क्या होना चाहिए। अल्लाह ने कहा इन्ना बकरतुन सफरा फाक़ लौनुहा तसुर्रु नाज़िरीन, ये तो पीली गाय होनी चाहिए, रंग इसका पीला होना चाहिए और देखते ही आदमी खुश हो जाए, तबीयत वैसी गाय होनी चाहिए। सवाल कर रहे हैं और परेशानी झेल रहे हैं, दिक्कतों पर दिक्कत झेल रहे हैं। और फिर कहा وقالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي ان البقره تشابه علينا انا ان شاء الله لمهتدون, नहीं नहीं मूसा हमें बात समझ में नहीं आ रही है, तुमने तो रंग कह दिया, तुमने तो फला उम्र तो बता दिया, अभी क्लैरिटी नहीं पैदा हुई, हमको और क्लैरिटी चाहिए, हम तो अब तशाबह में पड़ गए, अब तो कंफ्यूजन में पड़ गए हैं। मूसा ने कहा قال انه يقول انها بقره لا ذلول تثير الارض ولا تسقي الحرث مسلمه لا شيئه فيها, मूसा ने कहा कि चलो अब तफसील सुन लो कि ये गाय इसे तुम कहीं पर भी काश्तकारी के लिए इस्तेमाल किए ना हो, जमीन में इस्तेमाल ना हो, ना इसमें पानी लाकर इसे बोझ डालकर इसे काम लिए हो, और उसके बाद ये गाय पूरी एक ही रंग की होनी चाहिए, कहीं पर भी रंग के छींटे ना हो, एक ही रंग की पूरी गाय होनी चाहिए, एक ही रंग की पूरी गाय होनी चाहिए। देखिए ये यही चीज आप देख रहे हैं, लाल रंग की, एक ही रंग की, कहीं पर भी एक छींटा निकला है मानते नहीं। तो जब अल्लाह ने कहा कि एक ही रंग की गाय हो और ना ये काश्तकारी के लिए इस्तेमाल हुई हो ना इसमें पानी ढोया गया हो, अब जब ऐसी गाय बयान की गई, परेशान हुए, इधर उधर दौड़े, आखिरकार बड़ी मुश्किल से एक साहब के पास एक गाय मिली, उसने इसका चार्ज किया एक गाय के सर के बराबर का सोना, उतना पैसा कलेक्ट करके देके उसके बाद उन्होंने उस गाय को लाया और उसके बाद उसे ज़बह किया। अब सवाल यह है कि मसला क्या था, मसला यह था कि किसने कत्ल किया, इसके लिए आए थे, अब गाय के मसले में उलझ गए, कई दिनों के बाद गाय ज़बह किए, अब उसके बाद आके पूछ रहे हैं मूसा से तो फिर कातिल कौन है। मूसा ने कहा कि कहां है गोश्त गाय का, अल्लाह ने हुक्म दिया कि वो गाय के गोश्त को लेकर जाओ, जाकर उस मैयत पर मारो, लेकर गए गाय के गोश्त को, जाके मैयत पर मारे तो मैयत उठकर बढ़ गई, और अल्लाह कहता है कذلك ينحي الموتى, देखो सिर्फ एक टच तुमने किया, फेदर टच, स्क्रीन टच तुमने किया तो आदमी उठकर बढ़ गया, जिंदा हो गया। हम ऐसे ही लोगों को जिंदा करेंगे, तुम जिंदा करने के ताल्लुक से परेशान हो ना, हम ऐसे ही जिंदा करते हैं, देखो टच के उठकर बढ़ गए। हमारे यहां जिंदा करना कोई मौजू नहीं, हम तो जिंदा करते रहते हैं, जमीन चटे, जमीन है, आसमान से बारिश निकाले उतरा है तो ऐसे ऐसे लहलहाते खेते निकल आई कि हरी भरी, देखते आदमी खुश हो जाए, जिंदा करना अल्लाह का काम है। तो जैसे ही टच किया आदमी उठकर बढ़ गया और उस आदमी से मूसा ने पूछा कि किसने कत्ल किया, उसे बताया किसने कत्ल किया और फिर मर गया, और उसके बाद उस आदमी को लाया गया और उसे भी कत्ल किया गया। तो ये अजीज दोस्तों मूसा अलैहि सलाम के मौजज़ात में से, और भी वाकया थे लेकिन वो मौजज़ा से हटकर है, तो हमने आज की इस मजलिस में मूसा अलैहि सलाम के मौजज़ात को मुख्तसर आपके सामने पेश कर दिया। और मूसा अलैहि सलाम की जो छड़ी थी जिसे असाए मूसा कहा जाता है, जिसे ज़र्बे कलीम से इकबाल ने कहा, ये वाकई जबरदस्त छड़ी थी, और ये छड़ी की जरूरत है आज कि मूसा अलैहि सलाम की एक छड़ी हो, है ना, जिसके जरिए से पूरे काम हो जाए। मूसा अलैहि सलाम की छड़ी इनकलाब है, मूसा अलैहि सलाम की छड़ी बहुत बड़ा रेवोल्यूशन है, मूसा अलैहि सलाम की छड़ी बदतरीन मुफसिदीन के लिए सजा है, मूसा अलैहि सलाम की छड़ी अच्छे लोगों के लिए नेमत है। काश ये छड़ी हमारे दरमियान पैदा हो जाए, इसीलिए अल्लामा इकबाल ने बड़ा अच्छा कहा हजार हजार नदियां तेरे संग राह से फूटे,
हजार नदियां तेरे संगे राह से फूटे, खुदी में डूब के जरबे कलीम पैदा कर। है ना, ऐसा बन जा कि तेरे सड़कों से बहुत सारी नहरें निकल आए, उतना बाबरकत बन जा, उतने अच्छा बन जा। उम्मत मुस्लिमा को मुखातब कर रहे कि तुम इतने अच्छे बन जाओ कि तुम्हारे यहां से नदियों की नहरें फूट आए, लोगों को फायदा हो, और उसके बाद अपने आप में डूब कर अपने आप को खत्म करके जरबे कलीम पैदा करो। ये जरबे कलीम जो रेवोल्यूशन है, जरबे कलीम जो कुफार के लिए बहुत बड़ा जरब मार है, इसे तुम पैदा करो अपने अंदर। ये चीज को पैदा कर लोगे तो इनकलाब बर्पा करना तुम्हारे लिए आसान है। हम इसी से अल्लाह से दुआ करते हैं कि हमने जो भी कहा है, जो भी सुना है, इसके मुताबिक अमल करने की तौफीक बख्शे। इंशाल्लाह कल हम दूसरे मौजू को लेकर आपके सामने हाजिर होंगे, और अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हम और आपको कहने से ज्यादा अमल करने की तौफीक बख्शे। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। कोई सवाल है तो कर सकते हैं। कहा सवाल ये कर रहे हैं कि ये जो आपने बताया ये बछड़े का मसला, क्या आज तक भी जो चल रहा है उसी से इसका रिलेशन है? है ना, हाँ सही, इसमें कोई शक नहीं, उन्हीं से रिलेशन है। और हिंदुस्तान से इनके लगाव इस वजह से कि यहाँ के लोग बछड़े की इबादत करते हैं, है ना। ये बछड़ा इनके लिए हमेशा के लिए एक फैसला, एक परेशान कुल मामला रहा। यही अल्लाह का कानून है अजीज दोस्तों। अगर आप अल्लाह के साथ नाफरमानी करोगे, अल्लाह के साथ अल्लाह के दीन में टेढ़ निकालने की कोशिश करोगे, लूप होल ढूंढोगे, तो अल्लाह ताला उसी तरीके से मामला करेगा, आपको फितने में बिजी कर देगा। कुरान की आयतें होंगी समझ में नहीं आएगा, अहादीस होंगे समझ में नहीं आएगा। जो आज हम देख रहे हैं, हमारे लोगों ने दीन में टेढ़ निकालने की कोशिश की, साफ साफ बातों को नहीं समझा, और ऐसे ऐसे नाम देकर सूद को हलाल करवा लिया, कैसे कैसे काम नहीं करते हैं, क्या कुछ नहीं कहते, दीन में टेढ़ निकालने की कोशिश करते हैं। बदला ये क्या है, अल्लाह तुम्हारे दीन में ही फितना डाल देगा, दीन में ही फितना, दीनदार रहोगे लेकिन दीन समझ नहीं आएगा। ये बहुत बड़ी मुसीबत है, वो बनी इसराइल के साथ यही हुआ, उन लोगों ने जब दीन के साथ खिलवाड़ किया, अल्लाह ने उन्हें दीन के मामले में फितने में डाल दिया। उनके जितने भी फितने हैं दीन ही से निकलेंगे, दीन के नाम ही से निकलेंगे। हालांकि वो क्या है, बहुत बड़े दीन के पाबंद हैं, आप देखेंगे बड़ी बड़ी दाढ़ियां होंगी, अपनी जगह बैठकर इबादत करते होंगे, लेकिन दीन में प्रॉब्लम है। अल्लाह ने उन्हें दीन में ही प्रॉब्लम डाल दिया, और उनके अंदर ये बछड़े की ऐसी मोहब्बत डाल दी कि दीनदार होने के बावजूद, ये खुदा की इबादत करने के बावजूद इसे छोड़ नहीं पा रहे हैं। फितना अजीज दोस्तों अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश है। इसलिए गलतियों में सबसे बड़ी गलती यह है कि दीन का आड़ लेकर आप गलती करें, दीन को बुनियाद बनाकर आप गलती करें, दीन के आयात और अहादीस को बुनियाद बनाकर इसमें से टेढ़ निकालने की कोशिश करें, इसे लूप होल समझे, ये बहुत बड़ी गलती है। अब होता क्या है इसका बदला, इसका बदला ये होता है कि अल्लाह ताला उसी फितने में डाल देता है। आप एक ही आयत को लेकर उसी फितने में पड़ जाओगे, बात समझ में नहीं आएगी। अल्लाह ताला हम और आपको इन फितनों से बचाए, आमीन या रब्बल आलमीन। कुछ सवाल है? नहीं, ठीक, खत्म कर लेंगे तो फिर। सुभान अल्लाह व बिहमदिही, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।